रिमझिम बरसात गर्मियों की तपती दोपहर के बाद आसमान पर काले बादल छा गए। धीरे धीरे रिमझिम रिमझिम बरसात शुरू हुई। बच्चे खुशी से नाचने लगे। राधा अपनी छोटी सी छतरी लेकर बाहर निकली। उसने देखा कि रास्ते के पेड़ पौधे, फूल और पंछी सब बारिश से तरबतर होकर और भी सुंदर लग रहे थे। वह बोली, वाह, ये बरसात तो सबको खुश कर देती है। पास ही एक प्यासा चिड़िया पेड़ पर बैठा पानी की बूंदें पी रहा था। राधा मुस्कुराई और समझ गई कि प्रकृति का हर रूप हमारे लिए उपहार है। सीख बरसात हमें सिखाती है कि खुशियां बांटने से सबका जीवन सुंदर हो जाता है।